हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से एक बार स्वागत है हमारे इस वीडियो में। यह है जावा स्टैंडर्ड 293 सीसी की बाइक, जिसको क्रूज़र बाइक कहा जाता है। क्रूज़र सेगमेंट में यह एक बहुत ही पुरानी गाड़ी है और बहुत ही क्लासिक डिज़ाइन में इसको बनाया गया है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, सिल्वर कोटिंग में यह पूरा डिज़ाइन है। आप इसे क्रोम भी कह सकते हैं। और ये गोल्ड आउटलाइन इसमें दी गई है, जैसा डिजिटल मीटर। इसका जो एनालॉग मीटर है, डिजिटल मीटर नहीं है, ये कांटे वाला मीटर दिया गया है पुराने स्टाइल का। पूरा इसका फ्यूल टैंक का डब्बा भी है, ढक्कन। और आइए इसकी आवाज़ सुना देते हैं। पूरा इसका अपग्रेड जो किया